अगर आप वीडियो क्लिप मीम ढूंढ रहे हो और YouTube पे सर्च करके परेशान हो गए हो तो आपको एक सिंपल सी वेबसाइट बताऊंगा, तो लेट्स गो। सिंपली आप अपने ब्राउजर पे आके ये URL सर्च कर लो और यहाँ पे आपको कई सारे मीम्स मिल जाएंगे, जैसे कि अपना फेवरेट मीम्स डाल सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ 50 रुपये ओवर एक्टिंग का। तो यहाँ पे देखो आपका फेवरेट मीम्स आ जाएगा और सिंपली आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। सेम आपको साउंड इफेक्ट्स के लिए चाहिए तो मेरे पास एक और बढ़िया वेबसाइट है, तो अपने उसी वेबसाइट पे इस URL को सर्च कर लो और यहाँ पे आपको कई सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, जैसे कि ये पहला वाला साउंड इफेक्ट मैं चला रहा हूँ शॉटगन का। तो आपको यहाँ पे कई सारे अपने फेवरेट साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। अब ये दोनों वेबसाइट पे फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, तो अपने बुकमार्क में सेव कर लो और नीचे एक लाल कलर का बटन है उसको सब्सक्राइब कर लो।